कि हम डॉक्टर जूही और आज मेरे साथ जो पेशेंट है वो सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करते हैं एंड उनसे ही पूछेंगे उनके बारे में। अंकल आप अपना नाम बता दें। मेरा नाम बेवल सिंह है, मैं सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करता। मेरी कमर में बहुत भयंकर दर्द थी, मैं फुल तरीके से ठीक, तो पूरा आराम है। ओके, तो क्या बोलेंगे आप, यहाँ पे इलाज कराने आए लोग या नहीं? नहीं, बिल्कुल आएंगे इलाज कराए। जब मुझे खुला आराम है तो इलाज क्यों नहीं कराएंगे, और पेशेंट भी इलाज कराएंगे। हाँ जी। तो व्यूअर्स आप हमारी वीडियो देख रहे हैं, फॉलो करें एंड लाइक करें एंड वीडियो को शेयर करें। थैंक यू सो मच।